Yes, good afternoon to all. And welcome to the IP class. Good afternoon, sir. Today we'll focus on this first, how to join two tables. Yesterday we have discussed a bit on this, two tables, persons and order tables, and we will focus on how to join these two tables. So let's move to the MySQL. So the first table is persons. So this is the person table already created, and we have basically implemented this concept earlier also. And the other table is persons, not persons, orders. So we have did a number of commands earlier that we can implement here. So first we will focus on that, how to join these two tables, clear, and to see the different tables also. So who will help me out to join these two tables? And yesterday we have focused on the that Cartesian product also. So first, let's say we start with the Cartesian product. Yes, anyone? How we proceed with the Cartesian product? Pratham chain, not part of the class. Anji, koi batayega koi? What is Cartesian product is basically? Yes, Amarbir. So in Cartesian product, we basically multiply the number of columns by the number of rows. And so the number of columns becomes the degree and the number of records becomes the cardinality. Of yes. The so can you tell the command that what will be the command to basically apply the Cartesian product on these two tables? We have so persons table. I'm not very sure about the command. Okay, not very sure. Tentativeness will also provide the result also. Someone is tentative, can still try. Yes, Gurleen? Raja, mujhe bhi sure nahi hai, sir. Chalo, theek hai, main start karta hun. Let's select star from the... We have tables, persons table, and the other table is order tables. So this is what we have in the Cartesian product. Clear? So first you see Kumar is basically joined with the, this is Kumar once, and Kumar second time basically joined with 101 and then with 10. So ye basically pehle 101 ka combination ban gaya in teenon ke saath. और फिर 102 का कॉम्बिनेशन बन गया अगेन विद दीस. क्लियर? सो हाउ मेनी रोज वी विल गेट? 3 रोज ऑफ फर्स्ट एंड 2 रोज ऑफ द सेकंड. सो 3 2 आर 6 रोज यू गेट. क्लियर? सो यू आर आल्सो फाइंडिंग आउट द आईडीज हियर एंड नो दिस इज द रिजल्ट. एंड इफ आई हैव टू जस्ट अगर मेरे को यहां पे सिर्फ फर्स्ट नेम को डिस्प्ले करवाना है और यहां से मेरे को फ्रॉम द सेकंड टेबल मेरे को ऑर्डर नंबर डिस्प्ले करवाना है, ये दो कॉलम मेरे को डिस्प्ले करवाने हैं. सो व्हाट चेंजेस आई नीड टू मेक देयर? आई वांट टू डिस्प्ले द फर्स्ट नेम फ्रॉम द फर्स्ट टेबल, पर्सन टेबल, एंड ऑर्डर नंबर फ्रॉम द ऑर्डर टेबल. सो व्हाट चेंजेस आई नीड टू मेक? यस,
बोलो बोलो सर, स्टार की जगह हमने सिंपल फर्स्ट नेम और ऑर्डर नंबर लिखना है, सिलेक्ट, फिर उसके बाद स्टार है जो सर। So this is how we are moving with order number and first name. So this is you are able to see the combination. Clear, names is appearing two times and order is also, the corresponding orders are appearing also. So we have basically duplicate information gates. Clear? So this is the disadvantage of the Cartesian product. And how we can go with the, now if we have to apply the same thing and we have to find out the, apply the, how we can join these tables, natural join or inner join, anyone? Now you are able to see the disadvantages of Cartesian product, like see here, now Deep is appearing here two times, clear, or Kamal is appearing multiple times, like that. Anyone who will make a try for join operation? Sir, natural join lagega sir. Natural join. Batao, kya change karna padega this? Sir, select that, first name, order number, fir from natural join lagayenge. From person, natural join, from person, natural join order. Bol deta hu ek baar. Select first name, order number, from person, natural join order. ये कौन सा natural join है? इसके लिए condition लगेगी. Where, what will be the condition based on which we are going to match the both the tables? First we have persons table. Persons tables, which attribute? We have applied this Fornicky constraint. So before we go with this one, let's see the structure of both one, because I forget which is the foreign key here. This is the persons table and this is the orders table. So now we have to work on the query. So we have already made this, is you can see here. पर्सन आईडी को हमने बनाया था इसमें ऑर्डर्स टेबल में. दिस यू लुक एट दी, ठीक है, फॉरन की हमने किसके ऊपर एप्लीकेबल किया था, पर्सन आईडी. Orders table, नहीं orders table में था ये person है. और persons table में था हमारे पास, कौन सा attribute था persons table में, ID attribute. And the ID of from both the side should be equal. Now you see here, now there is not a repetition coming up here. Clear? So Navdeep, the 1001 order belongs to Navdeep and 1002 order belongs to Kurli. So ye kaise pata chalega ki Navdeep 101 ke sath related hai aur Kurleen jo hai wo 1002 ke sath related hai. Ye kaise, agar humne cross check karna ho kaise karenge check ki hamare paas result sahi aaya ya nahi aaya.
कैसे पता चलेगा कि 1001 जो है वो नवदीप के साथ रिलेटेड है, 1002 ऑर्डर जो है वो गुरलीन ने प्लेस किया था, कैसे पता चलेगा? यू लुक एट दी टेबल, ठीक है? जैसे हमारे पास था कौन सा टेबल था, ऑर्डर्स टेबल, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम ऑर्डर्स टेबल। अब ऑर्डर टेबल्स में क्या था कि 101 इज द ऑर्डर आईडी, 101 जो ऑर्डर है वो पर्सन आईडी 1 ने प्लेस किया था। अब ये पर्सन आईडी 1 कौन सा है, ये हमें दूसरे टेबल से पता चलेगा, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम पर्संस। तो जो 1 है ये नवदीप का आईडी है, ठीक है जी, और जो 1002 ऑर्डर नंबर है दिस हैज बीन प्लेस्ड बाय पर्सन 3, और पर्सन 3 किसका आईडी है, पर्सन 3 इज द आईडी ऑफ गुरली। सो दैट्स व्हाई यू मेक श्योर दिस 1001 इज ऑर्डर इज प्लेस्ड बाय नवदीप एंड 1002 ऑर्डर इज प्लेस्ड बाय गुरली। इनका नाम जो है वो दूसरे टेबल में मेंशन है, और इनका जो, ठीक है, इनका जो ऑर्डर डिटेल्स है दैट इज देयर इन द अदर टेबल। अगर जैसे मेरे को साथ में इसी क्वेरी के अंदर मेरे को अगर साथ में इनका सिटी भी मेंशन करना है, आई हैव टू मेंशन दी सिटी, लाइक नवदीप बिलोंग्स टू विच सिटी एंड नाउ गुरलीन बिलोंग्स टू विच सिटी, सो आई विल मेंशन हियर द सिटी एट्रीब्यूट आल्सो। क्लियर? यू कैन सी हियर नवदीप सिटीज एंड गुरलीन सिटीज आल्सो अपीयरिंग इन द रिजल्ट। क्लियर? अब जैसे ये मेरे पास एक टेबल आ रहा है, ये टेबल जो है मेरे पास दैट इज दी पर्सन टेबल। पर्सन टेबल में देखो ये लास्ट नेम पहले आ रहा है, फर्स्ट नेम बाद में आ रहा है। मैं चाहता हूं कि फर्स्ट नेम पहले आए, लास्ट नेम बाद में आए। सो व्हाट चेंजेस आई नीड टू डू हियर, क्वेरी क्या बनेगी मेरे पास? यस, सो मेनी पर्सन विदाउट कैमरा माइट हैव गोन टू द ब्रेक। महक, जैस्मीन, चेतनदीप, यस महक आप बताओ। सर आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस वन। श्योर तो कोई भी नहीं है बेटा आज, एवरीवन इज टेंटेटिव टुडे, नो वन इज श्योर, बट यू कैन मेक ए ट्राई। क्या क्वेरी बनेगी कि मैं इनका ऑर्डर, कॉलम का ऑर्डर चेंज करना है इसमें, ठीक है, फर्स्ट नेम को पहले लेके आना है, लास्ट नेम को बाद में लेके जाना है। यस गुरलीन सर, वो पर्सन टेबल्स में से ना, तो सर हम लिखेंगे सिलेक्ट आईडी, फर्स्ट नेम लिखेंगे उसके बाद, फिर लास्ट नेम, फिर एज और सिटी फ्रॉम पर्सन, फिर वैसे ही आ जाएगा। नहीं स्टूडेंट नहीं है ये, टेबल का नाम था हमारे पास पर्सन। सर वहां कॉमा आएगा डॉट, फर्स्ट नेम के बाद कॉमा। सो बाय दिस वे वी कैन चेंज द ऑर्डर, क्लियर, विद द हेल्प ऑफ क्वेरी। स्ट्रक्चर में नहीं हम चेंज कर सकते, स्ट्रक्चर वैसा ही रहेगा, स्ट्रक्चर में लास्ट नेम पहले ही रहेगा, क्लियर, बट वी कैन चेंज द ऑर्डर बाय विद द हेल्प ऑफ द क्वेरी। क्लियर? सो लेट्स मूव बैक टू द फ्यू ऑफ द कमांड्स दैट वर देयर अर्लियर, ठीक है? सो यू कैन अप्लाई विद द, इससे पहले हमने काफी ज्यादा ये स्टेटमेंट की थी, ये अल्टर स्टेटमेंट, I think this is after this one, alter, ठीक है, alter table, table name, add a column, clear? So how we can go with the add a column? If let's say we have to here add a column, let us say we want to add a column to the persons. कौन सा कॉलम डाल दे इसमें? बताओ, सजेस्ट करो। लेट्स से मोबाइल नंबर,
Clear? And how to see that whether this has been done or not? Clear? So you can see the column has been added, mobile number. Fine. So yes, Jasmine, agar maine ye jo I just run this query. ठीक है, तो ये देखो ये सारी नल वैल्यू आ रही है मोबाइल नंबर की। अब मैं किसी का मोबाइल नंबर डालना है कैसे डालूंगा? नवदीप कुमार का मैंने डालना है मोबाइल नंबर, कैसे डालूंगा? व्हाट आई नीड टू डू हियर? बताओ, नो आइडिया। एवरीवन इज हैविंग नो आइडिया। आज सभी के आइडिया गुम हो गया, दैट एवरीवन हैज लॉस्ट द आइडियाज। आई डोंट नो देयर आइडियाज हैव गॉन ऑन अ समर ब्रेक। यस प्रियंका, वर्किंग ऑन द आइडिया। मुझे भी नहीं पता इतना। चलो यस, एनीवन हु विल सजेस्ट हाउ आई विल पॉपुलेट द मोबाइल नंबर। बड़ी इजी क्वेरी है, मतलब प्लस वन वाला काम भी भूल गए हो आप लोग, प्लस टू वाला तो चलो अभी हमने करना है। हाँ जी, टेबल दिखाना एक बार फिर से। यस, दिस इज द टेबल। सर इंसर्ट वाली कमांड से। इंसर्ट से नहीं होगा, टेबल बन गया है एंड द टेबल इज पॉपुलेटेड, सो देन यू कांट डू विद द इंसर्ट। हां, ऑल्टर अल्टर से भी नहीं हो, अल्टर डील्स विद दी स्ट्रक्चर नॉट विद दी डाटा। अप्लाई दी अदर कॉम्बिनेशन, अपडेट। यस, अपडेट इज द स्टेटमेंट लाइक आई विल डू दिस अपडेट। द टेबल नेम इज पर्संस सेट मोबाइल नंबर and you have to apply the condition also where id is equal to 1, so one row affected. So now you can see here that mobile number is entered. Fine. So looking at the others alter table, how we can drop a column. So similarly, we can drop a column also, we can modify the data type also. Like let's say this, we have entered this mobile number as, you can see here mobile number ki data type hai character. So I want to convert into integer 1. Clear? Isko number mein convert karna hai. To kaise karunga isko? Alter table, table name is persons, so then I have to modify the column. Clear? Modify ke saath kya tha, just cross check this. Modify is the keyword, then you have column and then column name, so column is another keyword. Modify column and column name is mobile number and I want to keep it as integer now. Is it possible? So three rows affected, one warning is there. Now if we want to cross check this one, so desk persons. Now you see here mobile number data type has been converted into integer, and you can basically also alter the width also. You can keep the width 10 also. How we can do that? We can again go back to the statement and
स्टेटमेंट थी हमारे पास ये मॉडिफाइड, और यहां पे हम विड्थ स्पेसिफाई भी कर सकते हैं. एंड नाउ यू सी डेस्क एरर इज देयर एंड पर्सन डज नॉट एग्जिस्ट. बात चला गया देखो सर, पर्सन की स्पेलिंग रॉन्ग सर. Yes. So now you can see the width has been changed to from 11. Earlier you see its width is 11. Now its width is 10. Now let's move to the other command. Isko agar hum drop karna chahte hain, we can drop this one also. So you have seen this how to drop a column. You have to alter table. Drop is the keyword column, and you have just specify the column. Let's move next. Here again to modify, and you can apply a not null constraint also. So let's say on the same attribute, I am going to apply the not null constraint. ठीक है जी? Modify column name and then data type and not null. So this is the one. Alter table, table name, then modify, and modify के बाद हमारे पास column name. So column name is mobile number. Data type is mentioned here, this one. And what next is ठीक है, इसके ऊपर जो हमने constraint apply करना. Now we have two warnings are there. ठीक है, अब हम इसके ऊपर अगर हम देखना है कि लगा है या नहीं ये constraint task persons. persons में इसके ऊपर लगा नहीं है ये constraint. लग गया ये constraint not null constraint या नहीं लगा? Yes anyone? Kurleen? देखो not sir, नहीं लगा. नहीं लगा बिकॉज नो है, नल वैल्यू नो, कैन नॉट एंटर इन नल वैल्यू सर, क्योंकि सर वहां इंटीजर लिखा हुआ है आपने, ऑल्टर टेबल पर्सन मॉडिफाई मोबाइल नंबर फिर इंटीजर फिर नॉट नल. तो इंटीजर का क्या मीनिंग सर? इंटीजर उड़ा दो सर, नॉट नल रहने दो. ओ भाई ये देखो सिंटैक्स में, इसमें हमारा कोई एरर थोड़ी आया हमारी क्वेरी में. यू सी हियर, इसमें जो हमारे पास ये सिंटेक्स गिवन है इसके अंदर ये देखो डाटा टाइप मेंशन की हुई है सी है, और नॉट नल कंस्ट्रेंट जो है लाइक यू सी हियर नॉट नल कंस्ट्रेंट का क्या मीनिंग है? दैट इज जहां जहां पे यस है तो इट मींस यस का मतलब है आप नल वैल्यू एंटर कर सकते हो, और जहां पे मोबाइल नंबर के साथ नो आ गया तो नाउ यू कैन नॉट एंटर नल वैल्यू. सो वी हैव बीन एबल टू अप्लाई दी नल कंस्ट्रेंट. ये लग गया है यहाँ पे नल कंस्ट्रेंट. जैसे आईडी, आप देखो आईडी के आगे क्या लिखा हुआ है? नो, बिकॉज आईडी इज ए प्राइमरी की, तो प्राइमरी की के अंदर आप नल वैल्यू एंटर नहीं कर सकते. तो सिमिलरली मोबाइल के ऊपर अब लिखा है नो, पहले मोबाइल के ऊपर लिखा था यस यू कैन एंटर ए नल वैल्यू, बट नाउ इट इज सेइंग दैट यू कैन नॉट एंटर ए नल वैल्यू. सो वी हैव यहां से हमारे पास सक्सेसफुली उसके ऊपर नल कंस्ट्रेंट लग गया है. फॉरगेटिंग और नॉट सर, नॉट नल लग गया ना, नल तो ना लगा है यार, तू तो थोड़ा बहुत दिमाग चल रहा है उसको खराब कर देगा तो धीरे धीरे करके. नॉट नल और नल में क्या डिफरेंस है? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन नॉट नल एंड नल? आप बताओ. जब सर नल लगता है तो उसमें हम नल वैल्यू लगा सकते हैं, और नॉट नल लगता है तो हम उसमें नल वैल्यू नहीं एंटर कर सकते. तो मैं यही तो बोल रहा हूँ बेटा, तो हमने कौन सा कंस्ट्रेंट लगाया है? हमने इसके ऊपर लगाया है नॉट नल कंस्ट्रेंट. तो इसका मीनिंग है नो. नो का मीनिंग क्या होता है? दैट यू कैन नॉट एंटर ए नल वैल्यू. तो यही तो मैं बोल रहा हूं. ठीक है, सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. और देन इज यू सी हियर हाउ द अदर कंस्ट्रेंट्स आर अप्लाइड.
unique constraint, check constraint, clear? So you can apply these constraints also. एक constraint add करके देख लेते हैं, जैसे let's say we move with the check constraint. चेक कंस्ट्रेंट के अंदर हमें कंडीशन देनी पड़ेगी, अल्टर टेबल टेबल नेम एड देन कंस्ट्रेंट इज द कीवर्ड नेम ऑफ द कंस्ट्रेंट चेक एंड देन कंडीशन. तो सबसे पहले हमें पर्संस टेबल के एट्रीब्यूट देख लेते हैं कौन कौन से, ठीक है जी. तो मोबाइल की डाटा टाइप है हमारे पास, मोबाइल की डाटा टाइप तो हमने 10 सेट की थी, ये फिर से इंटीजर 11 हो गई. लेट्स वी वर्क ऑन दी, कोई बात नहीं, मोबाइल के ऊपर ही चलते हैं. सो लेट्स से वी अप्लाई ए कंस्ट्रेंट ऑन दी मोबाइल नंबर एंड लेट अस से दी कमांड इज अल्टर टेबल, टेबल नेम इज पर्संस एंड वी वांट टू ऐड कंस्ट्रेंट, नेम ऑफ द कंस्ट्रेंट इज लेट्स से you say this is mobile range, alter table table name, and this one then is check, check is the name of constraint, and we say that mobile number should be greater than 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And add this mobile. Mobile pura likhna padega. Mobile underscore number. And here we have to write mobile number less than or equal to, let's say I see here 9, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So fail to test the persons. So ये fail क्यों हुआ? गुप्ता का fail क्यों हुआ? चलो इसके लिए हम एक और काम करते हैं. लेट्स से वी मूव विद दी, एक कमांड हमने जो इससे पहले स्किप की थी, वी वर्क विद दैट कमांड. पहले क्या करते हैं, इसको ड्रॉ भी कर देते हैं कॉलम में. लेट्स से वी ड्रॉप दी मोबाइल नंबर, अल्टर टेबल टेबल नेम and C drop mobile number. So now you see mobile number is now gone. Again we will try to populate this one, add a column name, alter table, table name is persons, and add column, column name is let's say mobile, its data type is integer. So you see the structure. Now you see the mobile number is added here. So I will just update, run the update query. We have implemented update earlier. This is the update query we have. And this is the first mobile number. Okay. ठीक है, एक मोबाइल नंबर एंटर कर लिया हमने, फिर दूसरे का चेंज कर देते हैं. दूसरे का मोबाइल नंबर है दिस, इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं. ठीक है, अब तीसरे का भी चेंज कर देते हैं.
clear? So select star from persons. So now you see all the candidate, Navdeep, Harkamal and Gurleen, all are having the mobile number, and the mobile numbers are very strange. This is kaise ban gaya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. हमने तो कुछ और ही एंटर किया था यहाँ पे. अपडेट पर्सन सेट मोबाइल नंबर दिस वेयर आईडी इज इक्वल टू दिस. हमने तो अपडेट के साथ कुछ और अपडेट पर्सन सेट मोबाइल इज इक्वल टू दिस वन. ओ ठीक है ठीक है. थ्री का हो गया. टू का हो गया. क्लियर? अभी भी नहीं ठीक हुआ ये मोबाइल नंबर. Mobile number is of integer type. चलो जी इसको बाद में करते हैं सॉर्ट आउट. एंड लेट्स से वी हैव द पर्सन आईडी. पर्सन आईडी के ऊपर हम चेक कंस्ट्रेंट अप्लाई कर देते हैं. लेट्स क्लियर. सो अल्टर टेबल एंड द टेबल नेम इज पर्संस. देन इज एड कंस्ट्रेंट इज द कीवर्ड एंड लेट्स से नेम ऑफ द कंस्ट्रेंट इज range underscore id and check is the constraint on attribute is id. So I say that id should be greater than or equal to 0 and id should be less than or equal to 100. So three rows affected. Now the constraint is applicable here. ठीक है जी. अब इस check constraint को मैं कैसे check करूंगा कि ये चल रहा है या नहीं चल रहा check constraint? अब मैंने id के ऊपर check constraint लगा दिया कि id should be greater than equal to 0 and id should be less than equal to 100. My question is कि मैंने अब चेक करना है कि ये चेक कंस्ट्रेंट लगा भी हुआ है या कैसे चेक करूंगा मैं इसको. सर डिस्क्राइब टेबल. टेबल का जो भी नाम है पर वहां से पता चल जाएगा या हम मैन्युअली भी चेकिंग कर सकते हैं. अच्छा मैन्युअली कैसे करेंगे सर? मैन्युअली हम एक और कॉलम ऐड इन हां एक पूरी कॉलम सॉरी एक नाम ऐड करेंगे जिसके अंदर. ठीक है ये अब ये बताओ डेस्क से कैसे पता चला कि इसके ऊपर चेक कंस्ट्रेंट लगा हुआ है? सर एक मिनट.
डेस्क से नहीं पता चलेगा, मैं आपको बताता हूँ ये कैसे पता चलेगा. दिस विल बी हेल्प, वी विल अप्लाई ए इंसर्ट स्टेटमेंट. इंसर्ट इनटू द टेबल नेम इज पर्संस एंड लेट्स से आई एंटर हियर द आईडी 101. आईडी इज 101 एंड द सेकंड एट्रीब्यूट इज लास्ट नेम, लेट्स से कुमार. देन द फर्स्ट नेम इज लेट्स से मोहित. क्लियर. एज इज let's say 15 years. City is let us say the Suga, and mobile number is this one. Yes. Now, yes, Priyanka, padhna isko jo error aa raha hai. You have an error in your SQL syntax. Check the manual that correspond to your MariaDB server version for the right syntax to use near 101 Kumar 15, comma the Suva and the mobile number. So let us say I'm here. इसी कमांड को एग्जीक्यूट करते हैं. लेट्स ट्राई इट आउट विद. ओहो अभी तो हमने ये वैल्यूज नहीं यूज किया है इसके अंदर, कीवर्ड वैल्यूज. ठीक है, इंसर्ट के टाइम इंसर्ट इनटू पर्संस एंड देन वी हैव टू यूज द वर्ड कीवर्ड वैल्यूज. ठीक है जी. यस महक, पढ़ना इसको. कंस्ट्रेंट चेक पर्सन फील्ड फॉर टेस्ट पर्संस. तो कंस्ट्रेंट हमने कौन सा लगाया था? चेक पर्संस पहले से लगा हुआ है इसके ऊपर कंस्ट्रेंट. आई थिंक इसके ऊपर कोई पहले से लगा हुआ है कंस्ट्रेंट. कौन सा था हमारे पास? चेक पर्संस. अभी देख लेते हैं, ये उस एग्जांपल में दिया हुआ है बेसिकली. कहां पे थी वो एग्जांपल फॉर? मूविंग इन अ रॉन्ग डायरेक्शन. ठीक है, पर्सन टेबल के ऊपर ऑलरेडी पर्सन की एज के ऊपर भी लगा हुआ है चेक कंस्ट्रेंट. ठीक है, तो देखो यहाँ पे कौन सा कंस्ट्रेंट वायलेट हो गया? चेक कंस्ट्रेंट ऑन द एज. हम तो कुछ और ही टेस्ट कर रहे थे, टेस्ट यहाँ पे कुछ और हो गया. ठीक है, तो ये कौन सा, ये चेक पर्सन वहां पे लिखा हुआ आ रहा है ना, चेक पर्सन. तो चेक पर्सन इज द नेम ऑफ द कंस्ट्रेंट और एज शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 18. तो सबसे पहले तो हमें एज इसके अंदर सही इनपुट करनी पड़ेगी. यस महक, पता चला या नहीं? यस सर. लेट्स मूव टू दिस. ठीक है जी, तो ये अभी हमारे पास चेक कंस्ट्रेंट की वायलेशन हुई है. चेक कंस्ट्रेंट इज ऑन द टेस्ट इज द नेम ऑफ द डेटाबेस एंड पर्सन इज द टेबल नेम. सो लेट्स इसको इंप्लीमेंट करते हैं और मोहित की एज को बढ़ा के कितनी 18 ही कर देते हैं. मोहित की एज कितनी कर दी हमने? 18. नाउ लेट्स से यस, व्हाट इज द नेक्स्ट कंस्ट्रेंट? इज कंस्ट्रेंट जो अभी हमने रेंज आईडी लगाया था, आईडी के ऊपर जो कंस्ट्रेंट लगाया था, कंस्ट्रेंट इज रेंज आईडी फेल्ड फॉर टेस्ट. क्योंकि रेंज के ऊपर हमने क्या आईडी लगाया था? ये देखो, हमने रेंज के ऊपर चेक कंस्ट्रक्ट लगाया था आईडी के ऊपर, दैट आईडी शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 0 एंड आईडी शुड बी लेस देन इक्वल टू 100. क्लियर. Now I enter here a ID, let's say यहाँ पे मैं ID कर देता हूँ 99 कर देता. ठीक है जी, so let's run this one and you see here one record has been inserted and now you can select and check the records. Select star from the table name as persons. So this is how you can apply the different. अभी ये मैंने मोबाइल के ऊपर देखना, ये मोबाइल नंबर ये ऐसे कैसे ले रहा है? क्लियर. 2147 78 ये खुद ही एंटर कर ही आ रहा है हर किसी के लिए मोबाइल नंबर. ठीक है, so इसका तो मोबाइल नंबर हम कुछ और एंटर कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ और रह रहा है. किसी को आइडिया है इसका? Why it is taking this mobile number? So
यस हाँ गुरलीन बोलो जल्दी बोलो हंसो ना यार ज्यादा सर हैक हो गया लगता है हैक हो गया ठीक है क्लियर सो वी वर्क ऑन दिस क्वेश्चन बाकी जितनी अल्टर स्टेटमेंट्स है ट्राई रन दीज थिंग्स प्रैक्टिकली क्लियर सो नाउ वी विल मीट टुमारो फॉर द कंटिन्यू फ्रॉम हियर ऑन थैंक्स ब्रदर